ये देखिए दोस्तों, हमारा बर्ड जो है अब किसी कारण से पलट गया, और पलट गया तो और सब चूजा जो है इसको किसी तरह से उठाने का कोशिश कर रहा है, हेल्प कर रहा है। और इंसान में क्या होता है कि लोग गिराने का ज़्यादा कोशिश करता है, सोचता है चल साला ठीक है, गिर गया चला गया, बहुत उछल रहा था, बहुत कूद रहा था, ऐसा लोग सोचता है। और ये देखिए चूजा, ये उठाया हुआ चूजा है, देखिए किस तरह हेल्दी है, कोई कारणवश पलट गया था, आप देख सकते हैं दोस्तों।